من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه العظيم وما بكم من رحمة فمن الله وقال الله تبارك وتعالى فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون وقال الله تبارك وتعالى فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وقال الله تبارك وتعالى فبأي آلاء ربكما تكذبان وقال الله تبارك وتعالى وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا وَقَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ صدق الله مولانا العظيم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهمي منزه عن شريك في محاسني فجوهر الحسن فيه غير منقسمي فيا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم بزرگوں دوستو دنیا میں ایک ایمان والے کو بار بار دینی مجلسوں میں شرکت کرنے کا موقع ملتا ہے، کبھی کسی کو بیان کرنے کے لیے اور کبھی کسی کو بیان سننے کے لیے، اور بعض لوگوں کو دینی پروگرام منعقد کرنے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ شانہ استعمال فرماتے ہیں۔ ہم سے پہلے جو ہمارے بھائی بہت قیمتی باتیں بیان فرما رہے تھے، ان باتوں کو ذہن میں رکھ کر کے پھر اسی سلسلے کی یہ بات بھی سماعت فرمائیں کہ بعض دفعہ نیت صالح ایک معمولی عمل کو بہت قیمتی عمل بنا دیتی ہے، اور بعض دفعہ نیت فاسد ایک قیمتی عمل کو بیکار کر دیتی ہے۔ انسان جب بھی کوئی قدم اٹھاتا ہے، کوئی کام کرتا ہے، تو اس کی کوئی نہ کوئی نیت ضرور ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی مقصد ذہنوں میں ضرور ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی ارادہ ضرور ہوتا ہے۔ ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ انسان کوئی کام کرے اور مقصد کچھ بھی نہ ہو، کچھ نہیں تو کم سے کم تفریح اٹھانا تو مقصد ہوتا ہی ہے۔ جب بھی کبھی ہم دین کی مجلس میں شریک ہوں، چاہے بیان کرنے کے لیے جانے کا موقع ملتا ہو، چاہے بیانات سننے کے لیے موقع ملتا ہو، تو اپنی نیتوں کو صحیح کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ بیان کرنے والے کو نیت کرنی ہوتی ہے کہ میں حق بات کہوں گا، حق طریقے سے کہوں گا، اور اس نیت سے کہوں گا کہ مسلمانوں تک اللہ کے دین کا پیغام پہنچے، اللہ اور اللہ کے نبی کے ارشادات مسلمانوں تک پہنچیں اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں۔ مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ سننے والے میری تعریف کریں، اس سے غرض نہیں ہے کہ میری شہرت ہو، مجھے تو غرض یہ ہونی چاہیے بیان کرنے والے کو کہ اللہ کے دین کی بات امت تک پہنچے، اور یہ ہمارا فرض ہے، اور امانت داری کے ساتھ، دیانت داری کے ساتھ، ترحم کے ساتھ، تنقید سے بچ کر کے، دل سوزی کے ساتھ دین کے بات امت تک پہنچانا، یہ نیت اگر ہوگی تو اللہ تعالیٰ شانہ اس بیان میں تاثیر پیدا کرتے ہیں۔ اور سننے والے کو بھی اپنی نیت کا صحیح کرنا ضروری ہے، اور بعض دفعہ سننے والے کو نیت کا ہی بگاڑ ہوتا ہے اور اس کا پتہ بھی نہیں چلتا اسے کہ میری نیت کے اندر خرابی ہے۔ مثلاً بیان سننے کے لیے ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے اور امیشن نیت بوچھ کس کس کن کرے بیان، میں دیکھوں گا کون کا کس کا بیان زیادہ اچھا ہوگا، کس کا بیان زیادہ مزیدار ہوگا، کس کے بیان میں عجیب عجیب باتیں سننے کو ملیں گی، کس کا سٹائل بڑا عجیب ہوگا۔ یہ اس غرض کے لیے جو انسان بیان سننے کے لیے بیٹھتا ہے، تو اس کے معنی یہ ہیں
कि वो बयान सुनने नहीं बैठा है बल्कि बयान करने वालों का इम्तिहान लेने बैठा है, बयान करने वालों को नंबर देने बैठा है, उसको चेक करने के लिए बैठाया, तो उसकी तो नियति फासिद हो गई। और उसके बाद फिर ऐसा हो सकता है कि उसे कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो ये तो कह सकेगा ज़बरदस्त बयान क्या से हुआ, मगर क्या हुआ उसने चुन पता क्या हुआ, क्या सा बयान करो दबन है, बड़ा मज़दार बयान हो मगर याद रुद की क्या वो ने, इसको कहते हैं एक कान से बिठाना और एक कान से निकाल देना। बयान करने वाले को भी अपनी नियतों का सही करना ज़रूरी है और बयान सुनने वाले को भी अपनी नियतों का सही करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे जो मदरसों में किताबें पढ़ाई जाती हैं उनमें सबसे अहम और सबसे अजीमुशान और सबसे अखीर में पढ़ाई जाने वाली किताब बुखारी शरीफ है, जिसको इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला ने नकल किया लिखा है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला चूँकि अजीब कमालात के इंसान थे, बल्कि उसको कहते ही हैं इल्म हदीस का अमीरुल मोमिनीन, इमाम बुखारी को लकब दिया जाता है इल्म हदीस का अमीरुल मोमिनीन मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम बुखारी रहमतुल्लाह ताला। उन्होंने जो किताब लिखी है बुखारी शरीफ, उसका नाम बुखारी नहीं है, उसका नाम है अलजामियो सही अलमुख्तसरुल मुस्नद अलमुख्तसरु मिन उमूरी रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननिही व अय्यामिही, यूज़ योर नाउ चा अच्छा शॉर्टेस्ट मतलब ना बुखारी शरीफ, लेकिन बुखारी कोई नाम नहीं है, नाम हो भी नहीं सकता। ये बुखारा तो शहर का नाम है और बुखारा शहर के रहने वाले को कहेंगे बुखारी, बुखारा का रहने वाला, इसका कश्मीरी शरीफ इशन का नाम हुई ना, इसका लाहौरी शरीफ इच्छुन का ना हो, देहलवी शरीफ इच्छुन का ना हो, इसका कहें बुखारी शरीफ जीन का ना हो, मगर चूंकि राइज हो चुका है इसलिए अच्छा किताब वन बुखारी शरीफ, वरना ना हो चुन ये ना हो चु असली अलजामिया अलमुख्तसर अलमुसनद अलजामियो सहीहुल मुसनदुल मुख्तसर मिन उमूरी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अय्यामिही व सिफातिही व तकरीरातिही अख ना यूज़ योर ना हो। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला ने अब इरादा किया मैं किताब लिखूंगा और हदीस की किताब लिखूंगा, और उसमें बहुत सारे मकसद उनके थे। तो सबसे पहला सवाल है कि आगाज़ कहाँ से करेंगे, तो उन्होंने बहुत अजीब नुक्ता जहन में रखा जो बाकी किसी के जहन में वो नुक्ता नहीं आ सका मुहद्दिसीन के, जो इमाम बुखारी के जहन में नुक्ता आ गया, और वह नुक्ता ये आया कि सारा दीन डिपेंड करता है वही पर, ईमान हो, आमाल हो, नमाज़ें हों, रोज़े हों, ज़कात हों, खैरात हों, अखलाकियात हों, मामलात हों, जिस चीज़ के मुतालिक जो भी अल्लाह का हुक्म आया है वो तभी तो हम तक पहुँचा जब वही नाजिल हुई है। खालिक और मखलूक के दरमियान राबता वही है, वही के अलावा कोई राबता नहीं है। तो पहले वही को डिफ़ाइन कर रहा है कि वही है क्या चीज़, इसलिए उन्होंने सबसे पहले वही का बयान किया। किसी मुहद्दिस ने नहीं, किसी फ़कीह ने नहीं, किसी वली ने नहीं, सबसे पहले वही का बयान अपनी किताब में शुरू किया हो किसी ने नहीं, सिर्फ इमाम बुखारी ने। कोई मुहद्दिस शुरू करता है ईमान से, कोई मुहद्दिस शुरू करता है तहारत का बयान, कोई मुहद्दिस शुरू करता है कोई और चीज़, वही के बयान से किसी ने शुरू नहीं किया, सिर्फ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला का ये इम्तियाज़ उनकी खसूसियत है कि उन्होंने अपनी किताब में सबसे पहले वही का बयान नकल किया, और इसलिए नकल किया कि इंसानों तक जो अल्लाह का हुक्म पहुँचता है वो वही ही के ज़रिए पहुँचता है, इसके अलावा और कोई ज़रिया इंसान तक अल्लाह की बात पहुँचने का नहीं है। ये नहीं हो सकता है कि अल्लाह ताला हर हर बंदे से आकर ख़ुद किताब करे, दुनिया का छोटा सा हुक्मरान भी मखलूक के हर आदमी से मिलने को तैयार नहीं होता, वो भी अपने कारिंदों के ज़रिए से ऑर्डर भेजता है। बस ठीक इसी तरह से अल्लाह ताला शानों ने अपने मखसूस बंदों के ज़रिए से इंसानों तक अपना दीन भेजा, वह फरिश्तों के ज़रिए से नबी तक पहुँचा, नबी के ज़रिए भी इंसानों तक पहुँचता है, तो वही से आगाज़ किया। मगर वही से आगाज़ करने के साथ ही उनके ख्याल में आ गया कि गौने पास नीयत पानी ठीक कर, मैं अपनी नीयत भी ठीक करूँगा और जो पढ़ने वाले होंगे अब उनकी नीयत भी सही हो जानी चाहिए और जो पढ़ाने वाले होंगे उनकी नीयत भी सही हो जानी चाहिए, लिहाजा सबसे पहले हदीस नकल की इन्नमल आमालु बिन्नियात। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला ने सबसे पहली हदीस जो अपनी किताब में नकल की है वो इन्नमल आमालु बिन्नियात वाली हदीस नकल की है, और सनद इस तरह से है, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला कहते हैं कि मुझसे हदीस बयान की हुमैदी ने, और हुमैदी ने हदीस सुनी है सुफियान इब्न उयैना से, और सुफियान इब्न उयैना ने हदीस सुनी है याहिया इब्न सईद से, और याहिया इब्न सईद ने हदीस सुनी है मोहम्मद इब्न इब्राहिम तैमी से, और मोहम्मद इब्न इब्राहिम तैमी ने हदीस सुनी अलकामा इब्न वक्कास से, और अलकामा इब्न वक्कास कहते हैं कि मैंने मस्जिद नबी के अंदर बयान सुना जब हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने मिंबर पर खड़े होकर के कहा
फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्नमल अमालु बिन्नियात। हम लोग जब इस हदीस को पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं तो इस तरह करते हैं। इमाम बुखारी कहते हैं हद्दसनी अल हुमैदी काल हद्दसनी सुफियान काल हद्दसनी याह इब्न सईद अल अंसारी काल हद्दसनी मोहम्मद इब्न इब्राहिम अल तैमी काल हद्दसनी अल कमत इब्न इब्न वक्कास अन्नहु समिया अल मिंबर अन उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु कान यकूल अल मिंबर समिया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल अमाल बिन्नियात व इन्नमल इब्न मानवा फन कानत हिजरतुहु इला दुनिया युसीबहा औ इला अमरतिन यतज़व्वजुहा फहिजरतु इला मा हाजर इलैह। तो सबसे पहले इमाम बुखारी ने यही हदीस नकल फरमाई है ताकि मेरी नियत यानी लिखने वाले की नियत भी सही हो जाए और पढ़ाने वालों की नियत भी सही हो जाए और पढ़ने वालों की नियत भी सही हो जाए। और रेफरेंस दिया किस बात का कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर किसी ने सबसे अजीमुशान अमल जो उस ज़माने में होता था हिजरत का, अगर ये अजीमुशान हिजरत का अमल दुनिया कमाने के लिए किया तो वो दुनिया के लिए हिजरत मानी जाएगी, हिजरत अल्लाह के लिए नहीं मानी जाएगी। हालांकि हिजरत वो अजीमुशान अमल था जिसकी बिना पर मुसलमानों को वो अजीम लकब मिला जिनको कहते हैं महाजरीन, और महाजरीन का मुकाबला बाद में मदीने के अंसार भी नहीं कर सके। हिजरत जैसा अजीमुशान अमल अगर नियत होगी, नियत होगी दीन तो बनेगा हिजरत, और अगर दीन की नियत नहीं होगी तो फिर क्या बनेगी वो। कहा कि जिसने हिजरत की यम पनुन वतन त्रो खांद्र करन खतर यम वतन पनुन वतन त्रो बिजनेस करन खतर सुबह उन्हें महाजर महाजर तो तभी बनेगा जब दीन के लिए कोई हिजरत करेगा। बस ठीक इसी तरह से जब हम दीन के किसी मजलिस में शरीक हों और इरादा हमारा दीन के बाद सुनने का हो तो अपनी नीयत सही करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और नीयत सही करने के माना क्या है, बस नीयत ये करनी चाहिए या अल्लाह इस मजलिस में मुझे दो तीन घंटे या चार पाँच घंटे बैठना है। जैसे मैं जैसे आपके बहुत सारे भाइयों का इरादा होगा कि हम यहाँ मजलिस में शिरकत करेंगे और मुख्तलिफ़ उलमा आएंगे और वो बयानात करेंगे और वो इंशाल्लाह इशा तक या जब तक भी मजलिस ख़त्म होगी इस पूरे अरसे में दीन की किस्म किस्म के मौजूदात पर गुफ्तगू होती रहेगी। बाज़े बुज़ुर्ग बयान करेंगे मुसलमानों के अकीदे कैसे होने चाहिए, बाज़े बुज़ुर्ग बयान करेंगे मुसलमानों के आमाल कैसे होने चाहिए, बाज़े बुज़ुर्ग बयान करेंगे मुसलमानों को किन किन बुरे कामों से बचना चाहिए, बाज़े बुज़ुर्ग बयान करेंगे कि अल्लाह के नबी अलैहि सलाम की सीरत मुकद्दस था क्या। गरज़ ये कि जिन जिन मौजूदात पर जैसे जैसे बयान होंगे वो सब के सब कीमती होते हैं, मेहनतों के साथ जहनों में रखे हुए होते हैं, इसलिए बहुत दिलचस्पी के साथ बहुत शौक़ के साथ बहुत जज्बे के साथ और बहुत ज़्यादा फिक्रमंदी के साथ याद रखने की नीयत से जब बयान सुने जाएंगे तो उसका नफ़ा ज़रूर होता है। और अगर याद नहीं भी रखेंगे तब भी बहुत बड़ा नफ़ा है वो ये, याद अगर नहीं भी रखेंगे तो मजलिस में शिरकत का फ़ायदा तो हुआ ही, मगर अगर याद रखने की नीयत से सुनेंगे तो और ज़्यादा फ़ायदे होंगे। कम से कम वो हदीस हो सकता है अल्लाह ताला शानो हमारे हक़ में उस हदीस का मज़मून पूरा फरमा दें। फरमाया जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नद्दरल्लाहु इमरान समिया मकालती फवाहा व अद्दाहा तरोताज़ अल्लाह ताला तुम इस इंसान खुश व खुर्रम रखे अल्लाह ताला उस इंसान को जिसने मेरी बात सुनी फवाहा फिर उसको याद रखा व अद्दाहा दूसरों तक पहुँचाया फरब मुबल्लिगिन औ आमिन सामिइन बहुत सारे भाई ऐसे होंगे जिन तक दीन की बात पहुँचाई जाएगी और वह ज़्यादा याद रखेंगे उस बात को बमुकाबले उन लोगों के जिन तक ये बात मैंने पहुंचाई है। उन्होंने फरमाया जिन तक मैंने बात पहुंचाई है ये जब दूसरों तक बात पहुंचाएंगे हो सकता है वो लोग इनसे ज़्यादा याद रखने वाले होंगे। फरब बबल लगिन अव आम इंसामीन तो हो सकता है अल्लाह ताला शानू हमारे हक़ में ये दुआ कबूल फरमाएं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के इस इरशाद के बिना अगरचे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद का मकसद का क्या मिज़दाक तो मुहद्दिसीन हैं और ये मुहद्दिसीन के बारे में हमारे बारे में नहीं हो सकती है, मगर अल्लाह की शान से कोई बईद नहीं है कि अल्लाह ताला शानो फरम कि ये मेरे बंदे मेरे नबी की बात सुनने के लिए बैठे थे, जज्बे सालिहा से इन्होंने सुना, नियत खालिस से इन्होंने बात सुनी और उसके बाद याद रखी और दूसरों तक पहुँचाया। दूसरों से मुराद चाहे बीवी बच्चे क्यों ना हो, दूसरों से मुराद चाहे अपने दोस्त अहबाब क्यों ना हो, उन तक ये बात पहुँचाई है। इनको भी मैं वो अजर अता करूँगा जो मैं उन मखसूस अपने बंदों को अता करता हूँ जो असल में मुहद्दिसीन कहलाते हैं। बहरहाल तो इसी जज्बे के साथ इंशाल्लाह हमेशा मामूल बनाएंगे कि जब कभी दीनी मजलिस में शिरकत हो तो वहां इसी नियत के साथ बैठ बात सुननी चाहिए कि जो बात ये सुनाएंगे अगर ये बात मुझे पहले से मालूम है तो और ज्यादा तकरार होगा, दोबारा ये बात सुनाई जाएगी और ज्यादा पुख्तगी आएगी। अगर ये बात मुझे मालूम नहीं है तो पहली मरतबा मुझ तक ये बात पहुंचेगी, इस बात पहुंचने की वजह से मेरे इल्म में इजाफा होगा
अब अगर ये अमल करने की बात है तो मैं अमल करूँगा, और अगर ये बचने की बात है तो मुझे इससे बचना है, और अगर अमल करने की बात हो मैं पहले से इस पर अमल कर रहा हूँ तो बहुत अच्छा, अल्लाह का फजल है, मैं इसके बाद क्या करूँगा, मैं मज़ीद पुख्तगी के साथ फिर अमल करूँगा, और अगर ये बचने की बात है और मैं बचा हुआ हूँ तो बहुत अच्छा है, मैं आइंदा भी इसमें बचने का उसी तरह से अहतमाम करूँगा। ये नीयत करनी होती है। जैसे इंसान किसी डॉक्टर के पास जाए तो इस जज्बे के साथ जाता है कि जो दवाई ये खाने को देगा मुझे वो खानी है, और जो परहेज ये बताएगा उसका मुझे परहेज करना है। दुनिया का कोई बीमार ऐसा नहीं है जो किसी डॉक्टर के पास जाए ये सोचकर कि कैसा ये दवा है, जो ये दवा बोलेगा मैं वो खाऊंगा नहीं, और जो परहेज बताएगा मैं उसे परहेज भी नहीं करूंगा मगर जाऊँगा डॉक्टर के पास ज़रूर। और अगर कोई बीमार ये गलती करता है कि वो डॉक्टर के पास जाए और दवाई मालूम भी करे मगर न खाने का इरादा हो न दवाई लाएगा, या कोई बीमार डॉक्टर के पास जाए और वो न परहेज़ करने का इरादा रखता हो, या डॉक्टर के पास निकलने के बाद कहेगा न मैं खाने वाली दवाई खाऊंगा न पे परहेज़ करने वाली चीज़ों से परहेज़ करूंगा, जाहिर है ये बीमार कभी भी तंदुरुस्त हो ही नहीं सकता। बीमार तो जाता ही है डॉक्टर के पास इस नीयत से कि जिन चीज़ों का जो मुझे परहेज़ बताएगा उन चीज़ों का मैं परहेज़ करूँगा, और जिन चीज़ों के मुझे खाने को कहेगा उन चीज़ों को मैं खाऊंगा। खाने वाली चीज़ें खानी हैं यानी करने हैं, और बचने वाले कामों से बचना है यानी परहेज। तो बस इसी तरह से अल्लाह का दीन है, उसमें कुछ चीज़ें करने की हैं उनको आमाल और फ़राइज़ और सुनन कहते हैं, और कुछ चीज़ें बचने की हैं उनको हराम कहते हैं। करने वाले काम करने हैं, बचने वाले कामों से बचना है, उसी का नाम मुकम्मल दीन है। आज जब मुसलमानों को मीटर लगा करके देखते हैं और दूसरों का मीटर लगा के देखें, हम अगर अपने आप का जायज़ा लेंगे तो नक्शा सामने ही आता है कि मुसलमान चार किस्म के हैं। चार किस्म मुसलमान से दुनिया समझ। किस्म नंबर एक, वो मुसलमान जो हर फर्ज को अंजाम दे रहे हैं और हर हराम काम से बचते हैं, और बीच में कोताही हो जाती है तो तौबा भी कर लेते हैं। करने वाले काम कर रहे हैं और बचने वाले कामों से बच रहे हैं। करने वाले कामों में कभी कोताही हो गई तो बेकरार होते हैं और तौबा करते हैं, और बचने वाले कामों से बचते बचते अगर वो काम कभी हो गया तो बेकरार होते और तौबा करते हैं। मसलन फ़र्ज़ करते हैं, लड़का नमाज पढ़ने का पाबंदी कर रहा है मगर कभी देर से आँख खुल गई, जाग न सका, जब बेदार हुआ तो कहा नमाजी से कासा गमुद, उसको कलक हो गया, उसको दुख हो गया, उसका अफसोस हो गया, और उसके बाद फिर उसने 8-9 बजे उठ करके नमाज पढ़ी, यकीनन अफसोस हुआ उसे, देर से नमाज पढ़ी और अफसोस भी हुआ। तो ईमान की अलामत है ये, देर से जागने पर अफसोस होना ये ईमान की अलामत है। फिर नमाज अदा करना और साथ में ये सोचना जैसी नमाज होनी चाहिए वैसी नहीं है, ये ईमान की अलामत है। एक मरतबा जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में थे, सहाबे किराम ने अर्ज़ किया या रसूल बहुत ज़्यादा थकावट हो गई है तो इसलिए थोड़ा सा आराम करना चाहिए। हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी आराम करने की, मगर साथ में फरमाया नमाज फजर की नमाज के लिए बेदार कौन करेगा। चुनाचे हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनके साथ एक दूसरे साहबी की ड्यूटी लग गई कि आप फजर की नमाज के लिए तमाम लोगों को बेदार करेंगे, और उसके बाकी तमाम लोग सो गए। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने साथी से कहा हम दो की ड्यूटी लगी है, ऐसा करो तुम भी सो जाओ, मैं तो जाग ही रहा हूँ और मैं नफलें पढ़ करके तहज्जुद पढ़ करके बैठा रहूँगा, इंतज़ार करता रहूँगा, जो ही सुबह सादिक हो जाएगी मैं खड़े होकर अजान पढ़ूंगा, तुमको भी जगाऊँगा, सारे काफिले वालों को जगाएंगे। उसने कहा बहुत अच्छा। चुनाचे वो साहबी तो लेट गए, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी तहज्जुद की नमाज अदा की, उसके बाद पत्थर के साथ टेक लगा के बैठ गए, ये सोच करके सुबह सादिक जो ही नज़र आएगी मैं करूँगा अल्लाह अकबर, इसी पत्थर के साथ उनको आँख लग गई और ऐसी नींद पड़ गई कि आफ्ताब भी निकल गए और तमाम साहबा सोए हुए और हज़रत बिलाल पत्थर के साथ सर लगा के सबसे पहले जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार देखा चारों तरफ से सही इशारा, बस आप उठे साहबे के बेदार किया, और बेदार करने के बाद फिर हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया बिलाल ये क्या तुम्हारी तो ड्यूटी लगा। हज़रत मुझे ज़िंदगी में ऐसी प्यारी नींद कभी भी नहीं पड़ी जैसे आज, जिस निंद्र क्षण में जाफे बस। उसके बाद फिर पूरी जमात की नमाज कज़ा हो गई, और उसके बाद फिर यहाँ से अल्लाह के नबी आसम निकले आगे, और अगले मैदान में जा कर के आपने वज़ू भी किया, और अगले मैदान में जा कर के आपने अजान भी पढ़वाई, फिर जमात भी की और नमाज पढ़ी गई अगले मैदान में। एक वाक़ा तो ये है, एक वाक़ा और भी इसी तरह से है। बहरहाल अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को भी नमाज कज़ा हुई है, आराम की वजह से भी कज़ा हुई है, और एक मरतबा दुश्मनों के ख़तरनाक तरीन दबाव की वजह से भी कज़ा हुई है।
बुखारी शरीफ में गज़वे खंदक के बयान में आता है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर एक मरहला वो भी आया कि दुश्मनों का इतना ख़तरनाक तरीन दबाव आ गया कि आप मगर इशाक असर की नमाज नहीं पढ़ सके, यहाँ तक कि आप तक डूब गया। और एक दिन आपकी जोहर की नमाज भी कज़ा हो गई, असर की नमाज भी कज़ा हो गई, मगरब की नमाज भी कज़ा हो गई, आधी रात के करीब आपने चार नमाजें एक साथ अदा की हैं। और अल्लाह के नबी ने फरमाया क्या अगर नींद की वजह से नमाज कज़ा हो जाए तो कोई अफसोस नहीं, लैस फी नौम तफरीतुन इन्नमा तफरीतुन फिल यक़्ज़ा, अगर कहीं से इंसान नींद पे नमाज छूटे ये शुना अफसोस, अफसोस जो इंसान होशियार बेदार है और फिर भी नहीं पढ़ रहा है अफसोस उसके लिए है। तो बहरहाल एक नौजवान मसलन नमाजों की पाबंदी कर रहा है, कभी छूटती है तो अफसोस होता है, ये अपनी आंखों को कंट्रोल कर रहा है, कभी नामहरमों की तरफ निगाहें उड़ जाती हैं अफसोस करता है। पहली हालत तो ये है, वो ईमान वाले जो फर्जों को अदा कर रहे हैं और हराम कामों से बच रहे हैं, कहीं खिलाफ वर्जी हो जाती है तो तौबा कर लेते हैं, फ़र्ज छूट गया तो अफसोस हो गया तौबा कर ली, हराम काम का इर्तिकाब हो गया, निगाह ने गलत देखा, खाने में गलती हो गई, गाने में मज़ा आने लगा, गरज ये कि कोई गलती हो गई अफसोस हो गया और तौबा कर ली, हालत नंबर एक, यह किस्म नंबर एक मुसलमानों की। कसम नंबर दो, वो मुसलमान जो फर्जों को अदा ही नहीं करते हैं पर हराम कामों से बचे हुए हैं, ये मुलाजिम है रिश्वत नहीं लेता, ये मुलाजिम है ड्यूटी पूरी देता है, ये मुलाजिम है किसी को दुख नहीं पहुंचाता, मगर नमाज नहीं पढ़ता, बाजीबे कभी पढ़ ली नमाज तो पढ़ ली वरना अक्सर नमाज नहीं पढ़ता, तो फर्ज छोड़ रहे हैं लेकिन हराम से बचे हुए हैं। और तीसरी कसम मुसलमानों की वो है जो फर्ज तो अदा कर रहे हैं मगर हराम से बचते नहीं, गालियाँ भी देंगे, बदकलामियाँ भी करेंगे, आंखों से भी गुनाह हो रहे हैं, बदअखलाकी भी कर रहे हैं, कमाई में भी हलाल और हराम की परवाह नहीं है, फंक्शनों में नाच गाना भी कर रहे हैं, फजूल खर्चियां भी कर रहे हैं, मगर नमाज की भी पाबंदी है। जैसे कि एक दफ़ा एक साहब मुझे मिले, क्या लगा वो फलाना आदमी जो पहली सफ में नमाज पढ़ने आता है और जुमे के दिन सबसे पहले मस्जिद में आता है, मैंने कहा ठीक, क्या लगा ये अफसर है और जब तक नीला या लाल नोट नहीं होगा ये कोई काम नहीं करके देता, यानी रिश्वत देता है, फर्ज सारे अदा कर रहे हैं हराम काम से बचे हुए नहीं हैं, तीसरी कसम यह है। और चौथी कसम वो है न फर्ज अदा कर रहे हैं न हराम कामों से बचे हुए हैं। कसम नंबर एक, सारे फर्जों को अदा कर रहे हैं हरामों से बचे हुए हैं, कहीं कोताही होती है फौरन तौबा करते हैं। कसम नंबर दो, सारे फर्जों को अदा कर रहे हैं हराम से बचते नहीं हैं। तीसरी कसम, हरामों से बचते हैं फर्ज अदा नहीं करते हैं। चौथी कसम वो है न फर्ज अदा कर रहे हैं न हरामों से बचे हुए हैं मगर जुबान पर दावा है इस मुसलमान। अब हर मुसलमान अपने आप को मीटर लगा कर देखे वो कौन सी कैटेगरी में है, कहता मैं पहली वाली कैटेगरी में हूँ या दूसरी वाली में हूँ या तीसरी वाली में हूँ या खुदा नखास्ता अल्लाह हिफाजत फरमाए चौथी वाली में हूँ, कि जनाब जो करने वाले काम हैं वो करने की हमें फुर्सत नहीं और जो बचने वाले काम हैं उनसे हम बच नहीं सकते, मगर इस्ते मुसलमान, ये जो इस्ते मुसलमान ही है इसका जवाब देना होगा कि तुम कौन सी किस्म के मुसलमान थे। क्या दुनिया में ऐसा कोई डॉक्टर नहीं है कि जो ये कहेगा जनाब मैंने ना कोई दवाई का नाम मुझे याद है, ना मैं किसी बीमारी का डायग्नोज कर सकता हूँ, ना मैं किसी को परहेज बता सकता हूँ, ना मुझे नब्ज पकड़नी आती है, ना मुझे थर्मामीटर देखना आता है, मगर खुशबू डॉक्टर, तो जाहिर है दुनिया में ऐसा कोई डॉक्टर नहीं होता। या दुनिया में कोई ऐसा टेलर मास्टर नहीं है दुनिया में कहीं ना जो यूँ कहेगा ना मुझे कटिंग आती है, ना मुझे सिलाई आती है, ना मेरे घर में मशीन है, बल्कि सिलाई तो बड़ी चीज़ है, मुझे काज बनाना भी नहीं आता, मगर चुस्बे इंटरनेशनल टेलरिंग हाउस। तो इंटरनेशनल टेलरिंग हाउस ये वही है कि ईमान वाला कहेगा कि साहब ना मुझे नमाज पढ़ने की फुर्सत है। फुर्सत क्या है, बहुतों को तो नमाज ही याद नहीं। हमारे इलाके में एक नौजवान लड़का बेचारा तबलीग से जुड़ा हुआ, वो किसी कॉलेज में कॉन्ट्रैक्ट पर लेक्चरर बना और वो एक दफ़ा मुझसे मुलाकात करने के लिए आया, कहने लगा जी हमारे यहाँ कॉलेज में प्राइवेट कॉलेज है और वहाँ पर एक प्रिंसिपल साहब हैं जो रिटायर अफसर हैं और अफसरी से रिटायर होकर अब वो प्रिंसिपल बने हैं। तो मैंने उनसे कहा सर नमाज़ पढ़ें, उन्होंने कहा बेटा आज नहीं कल से देखेंगे आप पढ़ लो आज। कहता मैंने दूसरे दिन कहा जोहर की नमाज़ सर नमाज़ पढ़ लें, उन्होंने कहा बेटा आज भी नहीं, अब मैं थोड़ा सा बिजी हूँ कि थका हुआ हूँ कल से देखूँगा। तीसरे दिन टाइम तो सोच है आगाज त्रावनी में ये छोड़ पीछा ही नहीं छोड़ता, तो तीसरे दिन का सर नमाज पढ़ने, उन्होंने कहा बेटा बात ये है कि मैंने अभी तक नमाज सीखी ही नहीं है, ये रिटायर होकर भी आ गया और अब प्राइवेट कॉलेज में प्रिंसिपल बन गया,
ठीक, दांत भी बहुत सारे निकल चुके हैं, बाल सारे सफेद हो गए हैं, मगर दमाश मशन में नमाज हिच में सही बकार है ची नमाज, ये है उम्मत का हाल। तो मेरे भाइयों, जब इस तरह का मुसलमान कहेगा इस्तिज मुसलमानी, यीशु ने कहा इस्लामिक ठेकेदार छो तो ये इस्तिज मुसलमानी, यह हैवानी, ये कम किस्म का मुसलमान छो जिसके पास फ़र्ज अदा करने को कोई वक्त नहीं, हराम से बचने को। अल्लाह के नबी का इरशाद तो बहुत ज़्यादा सख्त है, आपने फरमाया मन तारा का सलात मुतअम्मिदन फ़कत कफर, जिसने जान बूझ कर एक नमाज छोड़ी उसने कुफर किया। हुज़ूर के ज़माने में तो एक शख्स ऐसा नहीं था जो मुनाफिक को नमाज छोड़ता हो, तो हुज़ूर के ज़माने तो मुनाफिक भी नमाज नहीं छोड़ते थे। आज तो ईमान वाले भी कहते हैं अच्छा नमाज ही वसरोज मुत। तो बहरहाल हम चार कैटेगरियों में से देख लें हम कौन सी कैटेगरी में शामिल हैं। मेरे भाइयों, मैंने जो आयतें पढ़ी थी उन आयतों में ख़ास मजमून समझाना है वो ये कि अल्लाह ताला शानो इशारत फरमाते हैं तुम्हारे पास जो कुछ नियमतें हैं वो सिर्फ अल्लाह की तरफ से हैं। तो हमारे पास क्या क्या नियमतें हैं? पहली नियमत यह है कि हमको इंसान बनाया गया, और ये इंसान की नादानी है कि जिंदगी में उसे कभी तसव्वुर नहीं आया और सोचा नहीं बैठ करके कि अगर मुझे इंसान अल्लाह ने इन्हें बनाया होता तो फिर मैं क्या करता। जाहिर है मैंने कोई दरख्वास्त नहीं दी, हमारे इंसान बनने में हमारी किसी मेहनत का कोई दखल नहीं, ना हम में से किसी शख्स ने दरख्वास्त दी है, ना हम में से किसी शख्स का हक था अल्लाह के जिम्मे क्या मैं इंसान बनाना, ना हम कोई मुतालबा कर सकते थे, ना अल्लाह को डर था कि मैं अगर इंसान नहीं बनाऊंगा ये मेरे खिलाफ न जाने कौन सा कदम उठाएंगे। नहीं, अल्लाह ने अपनी मशीयत अपने फैसले से हमको इंसान बनाया, और जिस दिन हमारे इंसान बनने का फैसला किया गया उस दिन न जाने इस दुनिया में कितने गैर इंसान पैदा हुए होंगे, कुछ जंगली जानवर बने होंगे, कुछ नाली के कीड़े बने होंगे, कुछ जहरीले कीड़े बने होंगे, कुछ डंक देने वाले नुकसान पहुँचाने वाले बने होंगे, कुछ जरासीम बने होंगे, कुछ बैक्टीरिया बने होंगे, पर अल्लाह ने उन तमाम मखलूकात के बजाय हमको इंसानों में पैदा करने का उनकी मशीयत अपनाई और हम इंसान बन गए। तो हमारे इंसान बनने में सिर्फ अल्लाह की नियामत और अल्लाह के करम का दखल है, वरना हमारी कोई मेहनत नहीं। एक नंबर दो, फिर जब हमको इंसान बनाने का अल्लाह ने फैसला किया तो अल्लाह को कुदरत थी कि हमको किसी ऐसे घर में पैदा फरमाते जिस घर में ईमान की दौलत नहीं थी और वहाँ ईमान से महरूम लोग रहते थे, उसी घर में हम पैदा होते, इसी किस्म की औरत के पेट में हम 9 महीने गुजारते, ऐसे ही मर्द के घर में हम पैदा होते, ऐसे ही किसी इंसान की रोज़ी हमको खाने को मिलती जिसको ईमान की दौलत न होती, पर अल्लाह ने उससे भी बचाया हमको और हमको पैदा किया कहाँ? एक ईमान वाले के घर में पैदा किया। इस ईमान वाले के घर में पैदा होने के लिए हम में से किसी ने न कोई दरख्वास्त दी, न कोई मुतालबा किया, न हक था हमारा। कुरान करीम अल्लाह ताला फरमाते हैं यमुन्नून अलैका अन असलमु, ये मिन्नत रखते हैं तुम पर कि उन्होंने तुम पर एहसान किया, आप कह दीजिए ला तमुन्नु अलैया इस्लामकुम बल्ला यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम ईमान, तुम्हारा इस्लाम कबूल करना हम पर कोई एहसान नहीं है, अल्लाह ने तुम पर एहसान किया तुमको ईमान की दौलत अदा की है। तो हम पर पहला एहसान ये हुआ कि हमको इंसान बनाया, दूसरा एहसान ये हुआ कि हमको ईमान की दौलत अदा हुई, और ये हम तमाम मुसलमानों की एक बहुत बदतरीन नादानी है, बदतरीन नादानी कि हम एहसास नहीं रखते हैं कि अल्लाह ने कितने बड़े मुश्किल इम्तिहान से हमको बचाया है। और वो मुश्किल इम्तिहान क्या है? अगर किसी काफिर के घर में पैदा किया होता और अल्लाह फरमाते मैं देखूंगा तुम कुफ्र छोड़कर ईमान की तरफ आओगे या नहीं, यही तुम्हारा इम्तिहान है, तो शायद हम में से अक्सर इंसान नाकाम हो जाते हैं। जैसे आज भी लाखों इंसान ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं ईमान क्या और कुफ्र क्या है, हम उसी कैटेगरी में हो सकते थे। जैसे लाखों इंसान ऐसे हैं जो जानते हैं अच्छी तरह से हम कुफर की हालत में हैं और वो हक रास्ता है, मगर कुफर को छोड़कर हक की तरफ नहीं आ सकते हैं हालात की वजह से, और लाखों इंसान ऐसे हैं जो इरादा भी करते हैं कुफर की तरफ आएं, कुफर को छोड़कर ईमान की तरफ, मगर आगे जो मुश्किलात उनके सामने आती हैं उन मुश्किलात की वजह से वो कदम नहीं उठा पाते। और हम मुसलमानों को तो अंदाज़ा भी नहीं है कि ईमान कुफ्र छोड़कर ईमान की तरफ आने पर इम्तिहान क्या क्या आते हैं और मुश्किलें क्या क्या झेलनी पड़ती हैं। अभी कुछ दिनों पहले एक खातून से मुलाकात हुई और वो बहुत प्रोग्राम के साथ वो मुलाकात करने के लिए आई। अब उसने अपने हालात सुनाए, कहने लगे जी मैंने मेडिकल साइंस पढ़ी है, मैं एक डॉक्टर हूँ, मैं बहुत दौलत कमा सकती हूँ, मगर मैंने कलमा पढ़ा है, मैं मुसलमान हुई हूँ
और इस वक्त मैं छुप छुप कर ज़िंदगी गुजार रही हूँ। अब देखती हूँ आइंदा अगर कहीं मेरा रिश्ता हो जाता तो मैं किसी घर में पहुँच जाती, और जिस घर से मैं निकल करके आई हूँ उस घर में मेरी जान महफूज नहीं है। मैं तो छुप करके आई हूँ, उनको नहीं मालूम है मैं कहाँ हूँ, बस उनको इतना मालूम है कि उसने कलमा पढ़ लिया। उसके बाद फिर उस घर से निकल आई हूँ मैं, और अब मैं दूसरे एक शहर में रह रही हूँ और वहाँ अपना मुस्तकबिल ढूंढ रही हूँ। इसका अपना बाप है क्योंकि बाप ईमान से महरूम, इसका ना घर है क्योंकि घर इसका है ही नहीं कोई, ये अजनबियों के घरों में वक्त गुजार रही है और इस इंतज़ार में है कि कहीं मेरा रिश्ता हो जाए। ये है वो इम्तहान, छोटा सा छोटा इम्तहान है ये, इसलिए कि अभी तो मुश्किल आता ही नहीं उसे। मैंने उसे कहा तुम्हें मुबारक हो, वरना ऐसे भी हैं जिनको साल साल तक न जाने क्या क्या जुल्म सहने पड़े, ऐसे भी हैं कि कलमा पढ़ा और इधर से, ऐसे भी हैं कि कलमा पढ़ा और जबान को पलास से भींचा कर और जबान को जख्मी करके बाद उसमें नमक छिड़का दिया। मुझे याद है मैं देवबंद में था, जब हम देवबंद में पढ़ते थे तो देवबंद के मदरसे में पढ़ते हुए मैं मस्जिद में इमामत करता था, और मस्जिद का नाम है किला वाली मस्जिद, जाहिर आज भी वो मस्जिद मौजूद है, बल्कि मैं गया था तो वो कमरा भी मौजूद है जिस कमरे में मैंने 5 साल गुजारे थे इमामत के दौरान। तो वहाँ इमामत के दौरान नमाज पढ़ने के लिए लोग आते थे, तो एक नमाज पढ़ने के लिए एक शख्स आता था, वो कभी कभी कोई बात करता था तो मुझे महसूस ये होता था कि ये शायद यहाँ देवबंद का बाशिंदा नहीं है। इसे कहता खबर का चुक, कम से कम देवबंदुक छुन लिया, किसकन छुन देवबंदुक, तब सुन लैंग्वेज सर सर देवबंद लैंग्वेज। मुझे महसूस होता था कि कम से कम यहाँ का बाशिंदा ये नहीं है। जैसे फ़र्ज़ कीजिए अगर मैं कश्मीरी ज़बान बोलने लगूंगा आप फौरन समझ जाएंगे कम से कम शाहरुख कौशुर सुनिए, जो कहता है गांवों का गांव खुद पाथी उन्हें ऐसे ठीक इंसान समझ। अगर यहाँ शुपियान का कोई आदमी बोलने लगेगा आप फौरन महसूस कर लोगे ये शुपियान का है, और शुपियान का अगर कोई बोल शहर वाला होगा वहाँ वो फौरन पहचान लेंगे ये इंसान दूसरी जबान के लैंग्वेज को दूसरी जबान के लहजों को पहचानता है। तो बहरहाल मुझे भी लगता था ये आदमी यहाँ का नहीं है, लेकिन हमने भी कभी पूछा नहीं, उसने भी कभी बताया नहीं। एक दिन वो उसी किले की मस्जिद के हौज पर वजू कर रहा था, जैसे यहाँ जामा मस्जिद में हौज है, हौज पर वो वजू कर रहा था, कपड़े उसके ऊपर लगे हुए थे, यहाँ उसके निशानात लगे देखे। तो मैंने उनसे कहा उमर, मैं भी वजू कर रहा था वो भी वजू कर रहा था, मैंने कहा उमर आपके हाथों में ये निशान कैसे हैं। उसने वजू करते करते थोड़ी सी उसके चेहरे पर हंसी आई और उसने कहा इमाम साहब नमाज के बाद में कमरे में आकर बताऊंगा, पढ़ना ही नहीं नमाज, नमाज पढ़ करके जब मैं कमरे में आया, वो कमरा भी मौजूद है वो हौज भी मौजूद है, बहरहाल वो कमरे में आया और कमरे में आकर कहता इमाम साहब आप क्या पूछ रहे थे। मैं पूछ रहा था ये हाथों में निशान कैसे हैं। तो सुनो मैंने आपको कभी नहीं बताया, आपने पूछ लिया तो आज बताता हूँ, मैं असल में मुसलमान नहीं था, मैं किसी और डायनास्टी से था, फिर मैंने जब कलमा पढ़ा मैं मुसलमान हुआ तो वहाँ मुझे घर वाले जो हैं लोहा गर्म करके लगाते थे और यही लोहा मुरे पूरे जिस्म में लगा हुआ है। मैंने कहा उमर तुमने तो बड़ी मुसीबतें बर्दाश्त की हैं। कहता जी ये तो कुछ भी नहीं है, मतलब सह यार शिस्तर शह लोहमन गर्म करके आ चुकवाना ये कुछ भी नहीं है, दमन जनाब ये कुछ भी नहीं है। मैंने कहा फिर कहने लगे मेरी माँ और मेरी बीवी, कहा मतलब उस खांद बोलो सोचिए, मेरी माँ और मेरी बीवी मेरे हाथ सतून के साथ बांध देते थे और फिर लैट्रिन से नापाकी ला के मेरे मुंह में भरते थे और कहते थे इसी जबान से पढ़ता है तू मोहम्मद मोहम्मद ला, इसी मेरे मुंह में वो नापाकी भरते थे और आसम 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 थोप दे और मेरा मुंह बंद करते थे, ढाई ढाई तीन तीन घंटों तक मेरे मुंह में पाखाना होता था, मैं उसको नीचे भी नहीं उतार सकता था, मैं बाहर भी नहीं निकाल सकता था, नीचे कैसे उतारता कौन खाएगा पाखाना और बाहर कैसे निकालता हाथ पीछे बंधे भी होते थे। कहा कई साल तक मैंने ये मुसीबत बर्दाश्त की है मगर ईमान नहीं छोड़ा। मेरे भाइयों अल्लाह ने हमसे ऐसा इम्तिहान नहीं लिया, नादान हैं हम मुसलमान, हमको कभी ख्याल नहीं आया कि या अल्लाह इस ईमान के लिए आपने हमसे कोई कुर्बानी नहीं दी, हमने कहीं मार नहीं खाई, हमने कहीं जुल्म नहीं सहा, हमने माँ बाप को छोड़ने की नौबत नहीं आई। वरना ऐसे भी हैं कि ज़िंदगी भर के लिए माँ बाप को छोड़ना पड़ता है। अभी जब यहाँ आ रहा था मैं रास्ते में एक खातून ने फ़ोन किया और दर्दनाक कहानी सुनाई कि आपको मालूम है मैंने कलमा पढ़ा है, आपको मालूम है जिस ख़ानदान से मैं हूँ अगर वो जो मुझे देख लेंगे तो मुझे वो ज़वा कर देंगे, मैं जिस मुसलमान के घर में इस वक्त हूँ इस मुसलमान घर में मुझ पर ये जुल्म हो रहा है। मेरे भाइयों अल्लाह ने हमको ईमान की दौलत अता फरमाई, ईमान अल्लाह ताला दो तरह से अता करते हैं,
एक शख्स को ईमान वाले के घर में पैदा किया, घर में ईमान मिल गया, और दूसरे शख्स को कुफ्र के घर में पैदा किया, उसको वहाँ तौफीक मिलती है, उसके जहन में आता है, उसको माहौल मिलता है, उसको पढ़ने का मौका मिलता है, और उसके बाद फिर वो जब ईमान कबूल करके वहाँ निकल आती है, वहाँ ईमान कबूल करके जब वहाँ निकलता है, फिर उसको मुसीबतें झेलनी पड़ती हैं, मारें खानी पड़ती हैं, और अपना घर बार छोड़ना पड़ता है, बाज़ दफ़ा अपनी सारी दौलतें, माँ बाप और अहल आयाल छोड़ना पड़ता है और निकलना पड़ता है, ईमान मिलता है। अल्लाह ने हमको पहले ही कैटागरी में रखा, हमको कोई कुर्बानी नहीं देनी पड़ी। अब अल्लाह फरमाते हैं, वमा बिकुम मिन नियमतिन फमिन अल्लाह, तुम्हारे पास जो नियमतें हैं वो सिर्फ अल्लाह का अता है, तुम्हारी अपनी कुछ भी नहीं है। तुम इंसान हो, मैंने बनाया, तुम मुसलमान हो, मैंने तुम्हें बनाया, तुम्हारी आंखों में लाइट है, मैंने तुम्हें दी, तुम्हारी आंखों में रोशनी है, मैंने तुम्हें दी। मुझे याद है मैं बेंगलोर में था, और बेंगलोर में मदरसा है, मदरसा शाह वलीउल्लाह, उस मदरसा शाह वलीउल्लाह में एक उस्ताद हैं, उसका नाम है कारी नूरुल्लाह। अल्लाहु अकबर, मुकम्मल नाबीना, आंखों में लाइट नहीं, आंखों में लाइट नहीं, मगर वो हाफिज़ भी है, कारी भी है, आलिम भी है, मुफ्ती भी है, और शायर भी है, सारे काम करता और है नाबीना। तो जब उनसे मिले हम, तो उन्होंने दावत की, उनके घर में गए हम, तो मैं, अब वो बेचारा वो भी बैठ के खाना खा रहा था, ऐसी ऐसा दर्दनाक मंजर देखा, उसके प्लेट पर खाना रखा हुआ है, उसको नहीं मालूम है ये खाना कहाँ है, वो उठा उठा कर खाता था, प्लेट में ऐसे ढूंढता था, ये सारा मंजर मैं देखता रहा। मैंने कहा, कारी नूरुल्लाह, आपके दिल में शक तो नहीं पैदा होता कि अल्लाह ने मुझे नाबीना क्यों बनाया? ये दुनिया मैंने देखी ही नहीं, न मुझे ये पता है खूबसूरत क्या होता है, न मुझे ये पता है बेसूरत क्या होता है, न मुझे ये पता है सफ़ेद क्या होता है। कह लगा, हाँ कभी ख्याल आता है कि मैं दुनिया में आया, मगर इस दुनिया में कौन सी चीज़ कैसी है मैं देख नहीं सका। मैंने कहा, आपको मालूम है आपके लिए बशारत क्या है? कह लगा, मुझे मालूम हो या ना हो आप सुना दें। मैंने कहा, आपने हदीस पढ़ी होगी, तुम तो आलिम हो खुद, तुमने हदीस पढ़ी होगी, अल्लाह फरमाते हैं, मैं अपने जिस बंदे को दुनिया में आंखें नहीं दूंगा, जन्नत में ज़रूर अता करूंगा। इसका मतलब यह है कि जन्नत में जाना तो आपका ड्यू है। ये जब कहा तो उसकी उन आंखों में जो आंखें हैं ही नहीं, वहां से आंसू गिरने लगे। कहने लगे, बस इसी उम्मीद पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैंने कहा, कितने हाफिज़ बनाए आपने? कहने लगे, बस ज़बान में लिस्ट, जहन में लिस्ट बना रहा हूँ, कितने मेरे हाफिज़ तैयार हैं। क़यामत में जब जाऊँगा मैं कहूँगा, या अल्लाह मेरी तो आंखें नहीं थी, मैं तो कुछ और नहीं कर सका, मैं हाफिज़ों की टीम लेकर के आया हूँ। फिर मैंने कहा, आप तो शायर हैं, कुछ शेर सुनाइए। उसने शेर सुनाया अपना, जो खुद शायर हैं, अपना शेर सुनाया। कहने लगा, कशफी उसका तखल्लुस है, तो शेर सुनाते हुए कहा, हमसे क्या गिला है हम तो नाबीना है ए कशफी, हमसे क्या गिला है हम तो नाबीना है कशफी, नज़र वालों में भी हमने नज़र की कमी पाई है। यानी जिनके नगर, तुम तो नज़रों वाले हो, तुम्हारी नज़र तो सही थी, तुम तो देख रहे थे, तो ये अशगाश ओसो तो क्या है जिसको गलत रहती मछुई। मेरे भाइयों, तो अल्लाह ने हमको देखने को आंखें दी, सुनने को कान दिए, सोचने को दिमाग दिए, बोलने को जुबान दी। मेरे पास यहीं रावलपुरा से एक नौजवान लड़का आया, उसके साथ दूसरा तबलीग वाला था। ये जो नौजवान लड़का है ये गूंगा है, ये बात नहीं कर सकता है। वो दूसरा जो उसके साथ था वो उसकी तर्जमानी करता है, वो आकर कहता है, ये यूं कह रहा है कि वो पढ़ा नमाज मगर सिर्फ एक्शन कर, वो जई से करे मियाँ नमाज करे अल्लाह ताला कबूल। मैं जो नमाज पढ़ूंगा मैं जुबान से कुछ पढ़ नहीं सकता क्योंकि मैं गूंगा हूं। अब मैं अगर नमाज पढ़ूंगा तो सिर्फ एक्शन होगी, वो ऊपर नीचे बैठूंगा, ये नमाज अल्लाह कबूल करेगा। मैंने कहा, तुझे मुबारक हो, तू ये नहीं पूछता है खुदा ने मुझे जुबान क्यों नहीं दी, तू गिला नहीं कर रहा, तू कहता है मैं पढ़ नहीं पा रहा हूं। अल्लाह, ये अधूरी नमाज है, ये सिर्फ एक्शन वाली नमाज है जिसमें मैं कुछ पढ़ूंगा नहीं, ये नमाज अल्लाह कबूल करेंगे या नहीं? मैंने कहा, तेरी नमाज तो हमसे पहले कबूल होगी, हमारी तो कहीं शायद किसी शुमारी में नहीं, तू वादा करना कभी नमाज छोड़ना। कह लगा, मेरा वादा है पांच पढ़ूंगा पांच, मगर ये बता जबान है नहीं, वो अल्लाह कबूल करेगा या नहीं? रूटीन बनाए एक चीज का, जब कभी किसी जिस्मानी डिफेक्ट वाले आदमी को देखें, जब कभी किसी जिस्मानी डिफेक्ट वाले आदमी को देखें, जब जिस्मानी तौर पर किसी को या मेंटली तौर पर किसी को एबनॉर्मल देखें, उस वक्त नफरत की नजर उसके बतरा मत करें, बल्कि क्या, या अल्लाह आपका एहसान है कि आपने मुझे ऐसा नहीं बनाया,
नाबीना को देखो नफरत मत करो, ये कहो या अल्लाह आपका शुक्र है आपने मुझे नाबीना नहीं बनाया। गूंगे को देखो नफरत मत करो, या कहो या अल्लाह शुक्र है आपने मुझे गूंगा नहीं बनाया। बहरे को देखो नफरत मत करो, ये कहो या अल्लाह शुक्र है आपका मुझे बहरा नहीं बनाया। किसी लंगड़े पोलियो वाले को देखो, चार दोनों टांगों में पोलिया कभी देखा होगा, मांगते रहते हैं लोग सड़कों पर चौराहों पर हाथ फैला करके, औरतें होती हैं, आप नफरत मत करो, ये शुक्र पढ़ो या अल्लाह हमारी औरतें ऐसी नहीं हैं, हमारी औरतों को आपने ये हाल नहीं बना दिया। आप उसको दें या ना दें, तुम्हें जुनछा जायज़ नशा जायज़ सुझा अलग मसला, मगर फौरन शुक्र पढ़ना चाहिए। और ये सारा मज़मून कहाँ से फरमाया जनाब रसूल अकरम से दुआ सिखाते हुए, जब तुम किसी मुसीबत ज़्यादा इंसान को देखो फौरन कहो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तलाहु फी, हम्द व सना उस अल्लाह के लिए जिस अल्लाह ने मुझे इस मुसीबत से बचाया, जिस मुसीबत में फंसा हुआ। और खुदा ना खास्ता अगर किसी इंसान को आपने मुसीबत ज़्यादा देखा और दिल में खुशी महसूस हुई या दिल में नफरत आ गई, खुशी महसूस कब होगी? वो मरहला बड़ा मुश्किल है, उसमें बड़े बड़े लोग गिर जाते हैं, वो जब मरहला आता है अच्छी तरह से समझ करके रखें। इस वक्त आ गया मज़मून तो मैं अर्ज़ कर देता हूँ, वरना ये तो ख्याल भी नहीं था ये बात इस वक्त जहन में आएगी, इस वक्त ये मज़मून आ रहा है तो इसलिए बहुत तवज्जो से सुने। एक मुश्किल मरहला हर इंसान की ज़िंदगी में आ जाता है, वह अपने आप के मुतालिक ख़तरनाक फैसले कर जाता है और उसे पता नहीं होता। मसलन किसी इंसान ने हमको तकलीफ़ पहुँचाई, ये चाहे हमारा पड़ोसी हो, चाहे हमारा रिश्तेदार हो, चाहे दफ्तर का कुलीग हो, चाहे स्कूल का क्लास फेलो हो, चाहे दुकान का पड़ोसी हो, कहीं कोई इंसान जिसने हमको तकलीफ पहुंचाई और हम कुछ कर न सके, हम कमज़ोर थे, हम बेबस थे, या हमने शराफत दिखाई या माफ़ किया मगर दिल में रखा एम सतो नजबो एम कोरा मैं इतकन मित्र समझ करूँ, मैं जो मुझे यूं करना चाहिए था मगर चलो मैंने कुछ नहीं किया। अब दिल में उसकी नफरत बैठी हुई है, दिल में उसका इनाद बैठा हुआ है, ठीक है। इस सूरत हाल के अंदर अगर उसको तकलीफ पहुंचेगी, इस सूरत हाल के अंदर अगर वो किसी मुसीबत में फंस गया, इस सूरत हाल के अंदर जबकि मेरे दिल में उसकी नफरत और ज़िद और इनाद है, इस सूरत हाल के अंदर अगर उसको कोई हादसा पेश आ गया तो उस वक्त हो सकता है बल्कि गालिब इम्कान यह है, बल्कि हो सकता है 99% ईमान इम्कान यह दिल में आएगा असल के कोनस खुदा मैसे क्या वसन करो, वो है मुश्किल मरहला। देखिए कोनस मैन खुदा सन्ड मे हे कहें कर पैठाई करनस कहर मोन आहे बात लोगस, उसके बाद जब ये आहा असल के लोग मैं कुछ नहीं कर सका खुदा के कौन हो नहीं पैठाई, ये मरहला पहला। इसके बाद अगला मरहला क्या आएगा, अगर वो आदमी मिल गया या तो आप नज़रें बचाकर निकल जाएंगे और या फिर सामने आएंगे तो सामने आकर कहेंगे है बड़ा अफसोस क्या सको तो शो बड़ा तकलीफ बहुत मत मैं क्या सको बड़ा दुख चलो मुझसे तेजस कर रहा दिल में खुश जबान से कह रहे हैं बड़ा अफसोस क्या सको, ये दूसरा मरहला है। इसमें बाज़ दफ़ा दीनदार से दीनदार आदमी भी इस मकाम पर आकर गिर जाता है, जिस पड़ोसी ने सताया उस पड़ोसी को हम कुछ न कर सके, एक दिन हमने सुना तुम छो नुकसान गुम दबना असल के गुर सोने आए बाद लोगों के, ये वो मरहला जो मुश्किल है। अब सुन लें, जब किसी मुसीबत ज्यादा इंसान की मुसीबत पर इंसान अपने दिल में खुशी महसूस करता है तो अल्लाह ताला शानों का भी फैसला करते हैं, मेरे बंदे पर मुसीबत आई तूने दिल में खुशी महसूस की, तुझे तब तक मरने नहीं दूंगा जब तक तुझे भी ऐसी मुसीबत में मुबतला नहीं करूंगा, ये है वो मुश्किल। चुनाचे बहुत सारी मुसीबतें जो हम पर आती हैं वो इस वजह से आती हैं और वो पता भी नहीं होता। अल्लाह हिफाजत फरमाए, मेरे तो खुद के ऐसे बहुत सारी परेशानियां, फलां जगह मुझसे गलती हुई, मैंने फलाने को तंज के साथ देखा था, अल्लाह ने उसी मुसीबत में फंसा दिया, उसी परेशानी में डाल दिया। बहुत सारी परेशानियां देखी, ऐसी परेशानी जब वो दूसरे को देखी थी तो उसको तंज किया था, उसको नफरत से देखा था, दिल में हाँ वस्तकर मैं बुश मस्जिद अच्छी मेरे भाइयों, किसी और का एक्सीडेंट हो गया ये मत समझो कि हमारे साथ नहीं हो सकता, हमारे साथ भी हो सकता है, इसलिए रूटीन बनाएं। जब किसी मुसीबत ज़्यादा इंसान को देखें तो कहे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तलाउ फी। चुनांचे मुझे एक वाक़ा याद आ गया जो जहन में नहीं था लेकिन आ गया, बहुत सालों के बाद याद आ गया। एक मौलाना साहब जुमे की मस्जिद में जुमे के दिन तकरीर कर रहे हैं और तकरीर करते हुए उन्होंने बयान किया, क्या कहने लगे, देखो अगर तुमने किसी की मुसीबत के बारे में सुना और उसी वक्त तुमने दो दुआएं की,
या अल्लाह आपका शुक्र है आपने इस मुसीबत से मुझे बचाया और जिसको आपने इस मुसीबत में मुबतला किया उसको भी इस मुसीबत से निकाल दे। अगर तुमने ये दो दुआएं की तो मौत तक अल्लाह ताला शानो तुमको उस मुसीबत से ज़रूर बचाएगा। युकुर मौलाना साहबन बयान जामिया मस्जिद बेंगलोर असमंस कुस्ता मौलाना साहब जो इसने बयान किया है जहाँ बेंगलोर की जामा मस्जिद में कि अगर किसी इंसान को के बारे में तुमने सुना वो मुसीबत में फंस गया और तुमने दो दुआएं की या अल्लाह आपका एहसान है आपने इस मुसीबत से मुझे बचाया है और इसको भी इस मुसीबत से निकाल दे, इसका इनाम तुम्हें ये मिलेगा कि मौत तक तुम मुसीबत में मुबतला नहीं हो जाओगे इस दुआ की वजह से। ठीक है, मौलाना साहब जो ये दुआ बयान कर रहे थे, मौलाना साहब के बीवी बच्चे उसी मस्जिद के पास क्वार्टर में हैं तो अंदर उसकी बेटी भी सुन रही है। अबाजान क्या बयान कर रहे हैं, बेटी ने याद रखा इसको, जमाना दौर आगे चलता रहा, ये उसकी बेटी ने अपनी अपना वाक़ा खुद लिखा, वही मैंने अखबार में पढ़ा, वही मैगजीन में छपा और वो मेरे पास मौजूद है। दुआओं के कबूल होने के बाद बहरहाल एक दिन पता ये चला कि उसकी बेटी को कैंसर हो गया, वो परेशान हो गए, बेंगलोर में टेस्ट हुए, सब ने कहा जी कैंसर है। ठीक, उसके बाद फिर परेशान हो गए तो मगर बेटी को नहीं बताया गया, वहाँ से उसको लेकर के आया मुंबई टाटा कैंसर सोसाइटी में, तो टाटा के अस्पताल में बॉम्बे पहुंचाया गया, वहां टेस्ट हुए तो पता चला कि कैंसर ही है। अब जब माँ बाप दोनों परेशान हो गए तो बेटी ने अबाजान से पूछा, अबाजान क्या बता रहे हैं ये टेस्टों में, तो टेस्टों तक क्या दरा हो। अबाजान ने कहा नहीं नहीं बेटा कुछ नहीं, अभी तो टेस्ट चल रहे हैं, उमूमन छा था वहाँ बीमार बोलूँ अब क्या तकलीफ छो। आमतौर पर लोगों का मिजाज ये है कि बीमार को नहीं बताना चाहते इसको क्या तकलीफ है, आमतौर पर लोगों का मिजाज यही है, सही है ये मिजाज, मगर एक मरहला ऐसा आना आता है वहां जरूर बीमार को बता दो कि आपको ये बीमारी है। अगर कोई इंसान लाइलाज बीमारी में मुबतला हो गया हो, कुछ दिनों तक आपको छुपाना बेहतर है मगर कुछ दिनों के बाद उस बीमारी को डिक्लेयर कर देना चाहिए। उसका नतीजा क्या निकलेगा, उसका नतीजा एक तो निकलेगा ये जो बीमार है वो डिप्रेस हो जाएगा, वो बीमार परेशान हो जाए अच्छा मैं शायद चोरी स्टेज वो मत मैं सुना वही बचुन और बचुन नारून चुता नहीं, ये जो कहते ना है वही गो टेस्ट खराब टेस्ट डाओ खराब टेस्ट गोश ठीक नारून, ये सब धोखे के अल्फाज हैं। अच्छी तरह से सुन लें, अच्छी तरह से ये बात दिन में बिठा करके रखें। सैकड़ों कैंसर अगर इंसान को मुबतला इंसान को लाइक हो गए हों मरेगा फिर भी अपने वक्त पर, और तमाम बीमारियों से अगर इंसान महफूज है और टाइम आ गया हो तब भी मरेगा। इसे समझन से दमन है वहीं क्या बहन है, बीमार से बीमार से लाइलाज लाइलाज बीमार से पा क्या वक्त बरूठे मारे, मरेगा इंसान अपने वक्त पर। ये ईमान की कमजोरी है, लोग घबरा जाते हैं वहीं क्या बहन है टेस्ट गुस्सू ठीक नहीं अरुण। अच्छी तरह से हमें यह रखना चाहिए, बीमारियों की वजह से जिंदगी मुश्किलात में फंस जाती है, मौत आगे पीछे नहीं जाती, मौत अपने वक्त पर आएगी। अगर 50 किस्म की बीमारियां भी होंगी मौत फिर भी अपने वक्त पर आएगी, ना उससे पहले ना उसके बाद। और अगर आदमी बिल्कुल तंदुरुस्त सही सालिम है कुछ नहीं कोई तकलीफ नहीं है हत्या की पौनती क्षण में सिवा ठीक कल सुशन दुआ करूँ मगर इसे टाइम वो इन एरिया में आऊँ रख सकते, चाहे बाद में कुछ भी हो, चाहे ब्रेन हेमरेज हो जाए चाहे हार्ट अटैक हो जाए, हमने तो जवानों को मरते देखा है। मेरे साथ एक उस्ताद पढ़ाया करते थे, जवान उस्ताद थे और 33 साल की उम्र थी, अच्छी तरह से हमारे साथ सुबह फुटबॉल खेलते रहे वॉलीबॉल खेलते रहे, वहाँ मदरसे में वॉलीबॉल खेला, वॉलीबॉल खेलने के बाद आकर के जुमे के दिन गुसल किया, जुमे की नमाज पढ़ने के लिए निकले काबू का जामा मस्जिद में जुमा पढ़ने खतर और ठीक ठाक गए और जामा मस्जिद में बैठ करके दो रका सुन्नत चार रका सुन्नतें पढ़ी, उसके बाद एक खांसी आई और वहीं गिर गया और गिरने बाद मर गया। तो मौत अपने वक्त पर, उससे आगे पीछे कहीं नहीं जाएगी। बहरहाल उस बेटी ने क्या कहा, अपने वालदेन से पूछा क्या भी हम क्या बना में टेस्ट क्या दिखा रहा है, मौलाना साहब ने अपनी बीवी से मशवरा किया, कहा इसको बता देंगे क्या तकलीफ है, वहाँ कहा चूर चूर था वो ठीक, बेटी को शक हो गया था ये परेशानी है कुछ। बहरहाल उन्होंने बताया बेटा हमने आपका टेस्ट वहाँ बेंगलोर में भी कराए और आपके टेस्ट यहाँ बम्बई में भी हो गए, हर जगह दिखा रहे हैं कि आपको CN है आपको कैंसर है। बेटी ने सुना, सुनने के बाद कहा क्या कह रहे हैं डॉक्टर, कहते हैं आपको कैंसर है। ये बेटी कहती है वल्लाह गलत कहते हैं, मुझे कोई कैंसर नहीं हो सकता। अबाजान मौलाना साहब कहते हैं मैं ताज्जुब खा गया, अगर टेस्ट तो सारे दिखा रहे हैं पूरी फाइल भर गई है टेस्टों से, तो क्या बेटी कहती है वल्लाह मुझे कैंसर हो ही नहीं सकता। उन्होंने कहा बेटा तो सारे टेस्ट दिखा रहे हैं, कहने लगा गलत कह रहे हैं मुझे नहीं कैंसर है। खैर उसके बाद फिर और टेस्ट हुए और टेस्ट होते रहे तो आखिर में वही टाटा वाले कह रहे हैं
कैंसर की सारी अलामतें मौजूद हैं मगर कैंसर नहीं है। अबाजान दौड़ करके आए बेटी के पास, बेटा आप क्यों कहती थी, वो तो आपकी बात सही निकल गई। कह लगा अबाजान आपने 5 साल पहले मस्जिद में बयान करते हुए कहा था अगर तुमने सुना किसी को कोई परेशानी आ गई और तुमने 2 दुआएं की, या अल्लाह तेरा शुक्र है आपने मुझे इस मुसीबत से बचाया और इसको भी इस मुसीबत से निकाल दे, उसके बाद से जब भी मैं किसी के बारे में सुना उसको कैंसर हो गया मैं फौरन ये दुआ करती थी, या अल्लाह आपका शुक्र है आपने मुझे कैंसर से बचाया उसको भी बचा दे, इसलिए मुझे यकीन था मुझे कैंसर हो ही नहीं सकता। चुनाचे वो मौलाना साहब तो वफात पा चुके हैं और वो बेटी अभी जिंदा है और वो आर्टिकल लिखते रहती है, बेंगलोर में अखबार निकलता है सालार, उसमें वो छपता रहता है, मैंने वही सालार में ये रिपोर्ट पढ़ी थी दुआओं के कबूल होने का बयान। तो बहरहाल मेरे भाइयों मैं ये अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ने जो हमको नेमतें अता की, नंबर एक ईमान की दोहा, वो जो देवबंद का वाक्य मैं बता रहा था कि उमर ने कहा कि जब मेरे मुंह में पाखाना भरा जाता था और 2.5-3 साल से मैंने वो मुसीबत बर्दाश्त की, मेरे भाइयों अल्लाह ने हमको ऐसा इम्तिहान नहीं दिया, इस इम्तिहान के बगैर हमको इम्कान की दौलत अता फरमाई। अल्लाह फरमाते हैं वमा बिकुम मिन नियमतिन फमिन अल्लाह, अल्लाह तो जो नियमत तुमको मिली है वो अल्लाह की तरफ से, तुम इंसान हो मैंने तुमको इंसान बनाया, तुम्हारी आंखों में लाइट है ये मेरी अता है, तुम्हारे कानों में सुनने की ताकत है ये मेरी अता है, हुवल्लज़ी जअलकुम समअ वल अबसार वल अफ़ीदा, वही है तुम्हारा रब जिसने तुमको आंखें दी, जिसने तुमको जुबान दी, बोलने की जुबान दी, अलम नजअलहू आइनैन वलिसानन वशफतैन, क्या मैंने तुझे जुबान नहीं दी बोलने के लिए, उनको देखो जिनके पास जुबान है ही नहीं, क्या मैंने तुझको देखने के लिए आंखें नहीं दी उनको देखो जिनके आंखें नहीं हैं या थी और आंखों की रोशनी खत्म हो गई, क्या मैंने तुमको सुनने के लिए कान नहीं दिए उनको देखो जिनको सुनने के कान ही नहीं है, क्या मैंने तुम सोचने के लिए दिमाग उनको देखो, कभी कभी उन हस्पतालों में जाना चाहिए जिन हस्पतालों में एबनॉर्मल बच्चे होते हैं और वहाँ जाकर के देखना चाहिए या अल्लाह कैसे कैसे बच्चे यहाँ हैं, या अल्लाह आपका एहसान है आपने मुझे ऐसा नहीं बनाया और मेरी औलाद को ऐसा नहीं बनाया, ये रूटीन बनाना कभी कभी जाकर देखना चाहिए, इसलिए नहीं कि नफरत करें, इसलिए कि अल्लाह की अता का इस्तेज़ार हो, इसलिए कि अल्लाह की मेहरबानी का एहसास होने लगे कि हाँ साहब मैं जब किसी के बारे में कोई मामला सुना, आपने सुना फलाने मियाँ बीवी में अनबन है, फौरन सोचो शुक्र खुदा इसको मेन गारत में चुनी मुसीबत, जब तुमने देखा किसी का एक्सीडेंट हो गया फौरन को या अल्लाह मैं भी गाड़ी में बैठता हूँ या मैं भी गाड़ी चलाता हूँ कम से कम अल्लाह ने आपने मुझे बचाया, जब तुमने सुना किसी को आग लग गई फौरन को या अल्लाह जिसन वन असल क्यों हुआ अला कतीर में मन खल का तफदीला, मेरे भाइयों अल्लाह ने जो एहसानात हम पर किए, हमको इंसान बनाया, देखने को आंखें दी, सुनने को कान दिए, बोलने को जुबान दी, सोचने को कान दिमाग दिया, काम के लिए हाथ पांव दिए, अब हमारा फ़र्ज़ ये है कि हम जिंदगी वैसी ही गुजारें जैसे इस नियामत का तकाजा है, ईमान का तकाजा है कि हमारी ज़िंदगी होनी चाहिए ईमान वाली ज़िंदगी। ईमान वाली ज़िंदगी कौन सी है, ईमान पुख्ता हो, आखरत की फ़िक्र हो, जवानी की हिफाजत हो, आंखें गलत न देखें, खाने पीने में एहतियात करें, हराम कमाई से बचें, हराम जगह माल खर्च करने से बचें, बदकारियों से अपने आप को बचाएं, आंख की बदकारी अलग, जुबान की बदकारी अलग, कानों की बदकारी अलग, ख्यालात की बदकारी अलग, ख्यालात की भी बदकारी होती है। हमारे यहाँ फिका की किताबों में मसला लिखा हुआ है कि अगर किसी इंसान की बीवी वफात पा गई और वो मरने के बाद उस बीवी के बारे में सोच रहा है और सोचते सोचते उसने वो जो प्राइवेट ज़िंदगी के एक्शंस हुए हैं उन प्राइवेट ज़िंदगी के एक्शंस को सोचा और सोचते सोचते उसके दिमाग में लज्जत महसूस हुई, ये लज्जत भी हराम है, इसलिए कि जिस औरत के बारे में तुम सोचा वो कब्र में जा चुकी है, जिस औरत के बारे में सोचते हुए तुमने लुत्फ महसूस किया वो कब्र में है, उसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकते। ख्यालात के गुनाह भी होते हैं, ख्यालात में भी इंसान गुनाह करता है और गिबतें करता है और लज्जतें महसूस करता है, ईमान वाला वही है। मेरे भाइयों ये जो मदरसों के जलसे होते हैं, इन मदरसों के जलसों का एक अहम तरीन मकसद यही होता है, एक तो उम्मत को मालूम हो जाए मदरसा क्या चीज़ है और मदरसे में पढ़ाया क्या जाता है और इन मदरसों के मकासद क्या हैं और किस गरज के लिए मदरसे कायम किए जाते हैं। इसलिए हम मुसलमान हैं, हमको अपना दीन पढ़ना है, अपना दीन पढ़ाना है, इस दीन पर अमल करना है, इस दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है, हमको अपना कुरान पढ़ना भी है और पढ़ाना भी है, इसकी हिफाजत भी करनी है, इसके अल्फाज को भी पढ़ना है, इसकी तफसीरें भी पढ़नी है और इसी मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है। जैसे कोई आप मेडिकल साइंस क्यों पढ़ते हैं, कहते हम इंसान हैं हम बीमार हो जाएंगे उसका इलाज करना है दवाइयाँ खानी हैं, तो
ऐसे लोग होने चाहिए जो बीमारों का इलाज करें। बस ठीक इसी तरह से हम इंसान हैं, बीमार होंगे तो इलाज करने वाला डिपार्टमेंट चाहिए, उस डिपार्टमेंट का नाम है अस्पताल और इलाज करने वाले का नाम है डॉक्टर। बस ठीक इसी तरह से हम मुसलमान हैं, हमको अपने इस्लाम पर अमल करना है और हम अमल करने के लिए ज़रूरी है हमको इस्लाम बताने वाला चाहिए, और इस्लाम बताने वाला तैयार हो जाता है मदरसों से, तो मदरसों से आलिम पैदा होते हैं, मदरसों से हाफिज़ पैदा होते हैं, मदरसों से मुफ्ती बनते हैं, वो मुसलमानों के दीन के रहनुमाई करेंगे। कोई मुसलमान डॉक्टर बन रहा है, कोई इंजीनियर, कोई मुसलमान दुकानदारी करता है, कोई मजदूरी, जो मुसलमान जिस शोबे के साथ वाबस्ता है, हर मुसलमान को दीन की ज़रूरत है। इबादात में भी दीन की ज़रूरत है, मामलात में दीन की ज़रूरत है, बिजनेस में दीन की ज़रूरत है, मुसीबतों में दीन की ज़रूरत है, अखलाकियात के दीन की ज़रूरत, जिंदगी ईमान वाले का सुबह से शाम तक उतने डॉक्टरों की ज़रूरत नहीं है जितने उसको दीन के आलिमों की ज़रूरत है। मगर चूंकि आज का ज़माना बेदीनी का ज़माना है इसलिए आलिमों को ढूंढते नहीं, वरना कदम कदम पर आलिम चाहिए। किताबों में तो ये लिखा हुआ है कि हर 5 किलोमीटर के एरिए में मुसलमानों के पास एक मुफ्ती होना ज़रूरी है। जैसे आज कहते हैं हर 5 किलोमीटर के एरिए में एक प्राइमरी स्कूल गवर्नमेंट की तरफ से होना ज़रूरी है, इस्लामी उसूलों के मुताबिक हर 5 किलोमीटर के एरिए में एक मुफ्ती का होना ज़रूरी है, क्योंकि मुसलमानों को जब दीन के मसाइल मालूम करने होंगे तो किससे मालूम करेंगे। आलिम का काम फतवा देना नहीं है, इमाम साहब का काम मसला बताना नहीं है, इमाम साहब का काम है नमाज़ पढ़ाना, आलिम का काम है दीन पढ़ाना, मुफ्ती का काम है फतवा देना कि जनाब मैं रात को उठा था जी, मैं वहाँ बैतुलखला गया, वहाँ मुझे नज़र नहीं आया, अंधेरा था, मैंने वहाँ पेशाब किया, फिर मुझे शक हो गया, छींटे वापस आ गए, मैं वजू करके नमाज़ पढ़ी, मेरी नमाज़ अदा हुई या नहीं। मुफ्ती का काम है फतवा देना। तो गरज है कि मदारिस में दीन पढ़ाया जाता है, दीन सिखाया जाता है, इसी गरज के लिए मदारिस में मदारिस कायम किए जाते हैं। और दीन के सामने जो नए तकाजे आएंगे और उन नए तकाजों को हल करने के लिए मुतबाहिर उलमा को अदा करना ज़रूरी है। इन्हीं मदरसों से ऐसे आलिम पैदा करने की कोशिशें होती हैं जो आज के ज़माने के पैदा होने वाले तमाम नए मसाइल को हल करने की सलाहियत रखते हों, उनका इल्म इस दर्जे का हो, उनकी सोच इस दर्जे की हो, उनके अंदर काबिलियत इस दर्जे की हो कि वो नए पैदा होने वाले मसाइल को हल कर सकें, इस गरज के लिए मदद। और इन मदारिस में ये जलसे इस मकसद के लिए होते हैं ताकि मुसलमान जमा हों और वो ये समझें मदरसा क्या है और मदरसे से पैदा होने वाले अफराद किस किस्म के होते हैं, हम जहां ये माली इमदाद करते हैं वहां कैसा प्रोडक्ट तैयार हो रहा है, इसी गरज के लिए मदारिस जलसे होते हैं। तो मेरे भाइयों, ये जो मुंतशिर किस्म की बातें इस वक्त इस 1 घंटे में अर्ज़ की गई, इन बातों को इंशाल्लाह याद रखेंगे, अल्लाह जल्ला शानो मुझे भी इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएं और आपको भी तौफीक अता फरमाएं। बस 2 हदीसें मैं सुनाकर बात ख़त्म करता हूँ। 1 हदीस अल्लाह जल्ला शानो की ज़ात आली के मुतालिक है और 1 हदीस हमारी अगली ज़िंदगी के बारे में। बुखारी में हदीस है, फरमाया जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मा अहदुन असबरु मिन अल्लाह, दुनिया में सब्र सारे करते हैं, बेटे ने गलती की बाप बर्दाश्त कर लेता है, बेटे ने गलती की माँ बर्दाश्त कर लेती है, बीवी ने गलती की शौहर माफ़ कर देता है, शौहर ने गलती की बीवी भी माफ़ कर देती है। गरज ये कि भाई ने गलती की भाई माफ़ कर देता है, शागिर्द गलती करता है उस्ताद माफ़ करता है, कोई नरम मिजाज होगा तो बार बार माफ़ करेगा। लेकिन अल्लाह के नबी अरसम इरशाद फरमा रहे हैं, अल्लाह से ज़्यादा माफ़ करने वाला और अल्लाह से ज़्यादा बर्दाश्त करने वाला कोई नहीं है। कितनी मर्तबा देखते हैं वो मेरा बंदा आँख गलत चला रहा है, अल्लाह को ताकत है आँखें छीन ले मगर सल्व नहीं करते। कितनी मर्तबा देखते हैं मेरा बंदा कमाने में गलती कर रहा है, अल्लाह पकड़ नहीं फरमाते। मा अहदुन असबरु मिन अल्लाह, अल्लाह से ज़्यादा सब्र कोई नहीं करता, अल्लाह से ज़्यादा बर्दाश्त कोई नहीं करता। तुम कितने ही नरम मिजाज हो, कितने बर्दाश्त करोगे, अल्लाह से ज़्यादा नहीं कर सकते। या अल्लाह ही और हुजूर फरमा रहे हैं, मा अहदुन अग़यरु मिन अल्लाह वमा अहदुन असबरु मिन अल्लाह, अल्लाह से ज़्यादा बागैरत कोई नहीं है और अल्लाह से ज़्यादा सब्र करने वाला कोई नहीं, बर्दाश्त करने वाला कोई नहीं। देखता है मेरे बंदे मेरे हुक्मों को तोड़ रहे हैं, इसके बावजूद कहते हैं क्या परवाचन, मेरे ही बंदे। बस जिस अल्लाह की अजमत यह है कि उससे ज़्यादा बर्दाश्त करने वाला कोई नहीं, उसी अल्लाह को हम अपना अल्लाह मानते हैं और इसी अल्लाह का तारुफ कराते रहेंगे और उसी अल्लाह का नगमा गाएंगे और उसी अल्लाह के जिक्र ज़ुबान पर रहेगा और उसी अल्लाह की तारीफ़ करेंगे और उसी अल्लाह की तरफ मखलूक को बुलाएंगे
और जब तक जिंदा रहेंगे तब तक उसी अल्लाह का तारुफ कराएंगे। या अल्लाह तकबल मिन्ना। और दूसरी हदीस फरमाया जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पर फरमाया, लोगो मैं तुमसे पहले इस दुनिया से रुखसत होने वाला हूँ। अय्युहन नास इन्नी फरदतुकुम अलल हौज। लोगों मैं तुमसे पहले रुखसत हो जाऊंगा और हौज कौसर पर तुम्हारा इंतजार करूंगा। और उसके बाद फरमाया व इन्नी मुकासिरुम बिकुमुल उमम। जब सारी उम्मतें मैदान हश्र में जमा हो जाएंगी तो मैं तमाम उम्मतों के सामने फख्र करूंगा। बाकी उम्मतों के लोग जालिम, बाकी उम्मतों के लोग दुनेगार, बाकी उम्मतों के लोग बदकार होंगे और मैं अपनी उम्मत को फख्र करूंगा, देखो मेरी उम्मत की कैसे आमाल वाले, कैसे अखलाक वाले, कैसे किरदार वाले, कैसे गुनाहों से बचने वाले, कैसे अल्लाह को राज़ी करने वाले। मैं फख्र करूंगा तुम्हारे ज़रिए से बाकी उम्मतों पर, मगर खबरदार तुम इस हाल में मेरे पास मत आना कि तुम्हारी वजह से मुझे वहाँ शर्मिंदगी उठानी पड़े। खबरदार आथाल तस्मज वैजूद कि तुहन से थी बेत ग्राव करना, यह आपकी उम्मत देखी कैसी। यही वो मजमून है जिसको डॉक्टर इकबाल ने कहा था, तू गनी अजहर दो आलम मन फ़कीर, रोज़े महशर उज़्र हाय मन फ़कीर। तू अगर बीनी हिसाब ना गुजीर, अज निगाह मुस्तफ़ा इन्हा बगीर। या अल्लाह अगर आपका हिसाब लेना ही है, ज़रूर लेना है, तो मगर हुजूर के सामने मेरा हिसाब ना लें, इसलिए कि नबी के सामने जब मेरा हिसाब लिया जाएगा हुजूर सोचते होंगे इकबाल न जाने क्या क्या आमाल लेकर आया होगा, यहाँ तो कुछ भी नहीं है, तो मुझे अपना तो नहीं मगर हुजूर को जो शर्मिंदगी होगी वो मुझसे बर्दाश्त नहीं होगी। तो मेरे भाई हम अहद करके उठेंगे इंशाल्लाह कि अगली ज़िंदगी में ऐसी बनाएंगे कि क़यामत के दिन अल्लाह के नबी खुश हो जाएँ। हाँ, जैसे बाप खुश होता है मेरे बेटे ने ज़बरदस्त नंबर लाए हैं, ऐसे हम हमारे नबी खुश हो जाएं कि हमारा उम्मती शानदार ज़िंदगी लेकर के आया है। इस गरज के लिए बैठना चाहिए और आइंदा ऐसी ज़िंदगी बनाने का इरादा करना चाहिए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।